नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लोकेंद्र मिश्रा और मेरे YouTube चैनल में आप सबका स्वागत है। 13 अगस्त को ALP का जो पेपर हुआ है फर्स्ट शिफ्ट में, उसके क्वेश्चंस हमारे पास आ गए हैं कि कौन कौन से क्वेश्चंस ALP में 13 अगस्त को आज फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन था कि व्हाट आर द बाई प्रोडक्ट। ये जो इस पेज पे आपको जो क्वेश्चन दिख रहे हैं, ये सारे के सारे क्वेश्चन जनरल साइंस हैं, जिसमें फिजिक्स और केमिस्ट्री और बायो आएगा आपका। और उसके बाद से 10 क्वेश्चन आए थे लगभग करंट अफेयर्स और GS से। तो वो सारे क्वेश्चंस ये डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। जनरल साइंस के क्वेश्चंस और करंट अफेयर्स तथा जनरल अवेयरनेस के जो क्वेश्चंस होते हैं वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन था कि व्हाट आर द बाई प्रोडक्ट्स ऑफ फोटोसिंथेसिस। तो फोटोसिंथेसिस के बाई प्रोडक्ट्स क्या हैं? तो देखिए, फोटोसिंथेसिस ऐसी प्रक्रिया है जिसके तहत ग्रीन प्लांट्स, हरे पौधे जो होते हैं, वो अपना खाना बनाते हैं। सूरज की रोशनी होती है, सनलाइट होती है, उसके प्रेजेंस में होता है। जो बाई प्रोडक्ट इसका होता है वो होता है ऑक्सीजन। जो मेन बाई प्रोडक्ट है वो है ऑक्सीजन। इससे ग्लूकोज बनता है। ग्लूकोज जो स्टार्च के रूप में स्टोर होता है प्लांट्स के पास, और उसका वो यूज़ करते हैं अपने भोजन के लिए। ठीक है, तो ये पहला क्वेश्चन था। दूसरा था नंबर ऑफ आइसोटॉप्स इन हाइड्रोजन। पहले आप एक बार क्वेश्चंस देख लीजिए, उसके बाद से मैं इसके सॉल्यूशंस और आंसर्स भी दूंगा। तो एक क्वेश्चन ये था कि आइसोटॉप्स कितने हैं हाइड्रोजन के, बस ये पूछा था कि कितने हैं, 1 2 3 ये बताना था। एक क्वेश्चन कनकेव और कन्वेक्स मिरर से था। देखिए, हमेशा अब तक जितने भी पेपर्स हुए हैं, कनकेव और कन्वेक्स मिरर से एक क्वेश्चन जरूर पूछ रहा है ALP में। नेक्स्ट, आर्किमिडीज प्रिंसिपल से एक क्वेश्चन था। डोबर्नियर ट्रायड से क्वेश्चन था। डोबर्नियर ट्रायड्स का मतलब होता है कि ये क्वेश्चन पीरियोडिक टेबल से आया है। तो पीरियोडिक टेबल और कनकेव कन्वेक्स मिरर, ये जो है 2 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि ALP में हर शिफ्ट में, हर एग्जाम में रोज पूछ रहा है। तो कनकेव मिरर, कन्वेक्स मिरर और डोबर्नियर ट्रायड, ये 2 देख लीजिए आप लोग। नेक्स्ट है, एक क्वेश्चन आया था रेसिस्टिविटी ऑफ इंसुलेटर से रिलेटेड। रेसिस्टिविटी क्या होती है ये एक बार देख लीजिएगा। एक क्वेश्चन ये था कि कैल्शियम कार्बोनेट और हाइड्रोक्लोरिक एसिड का रिएक्शन होता है तो कौन सी गैस प्रोड्यूस होती है? तो गैस प्रोड्यूस होती है कार्बन डाइऑक्साइड। अभी हम आपको उसका रिएक्शन करके दिखाएंगे कि क्या रिएक्शन होता है, वो आपको दिखाएंगे अभी। नेक्स्ट, एक क्वेश्चन था कि साउंड का जो पिच होता है वो किस पे डिपेंड करता है। एक क्वेश्चन फैराडे लॉ से था। फैराडे का सेकंड लॉ क्या है? नेक्स्ट, ये क्वेश्चन हु इज़ द फादर ऑफ जेनेटिक्स, ये रिपीटेड क्वेश्चन है। इसके पहले भी 10 तारीख का जो पेपर हुआ था उसके फर्स्ट शिफ्ट में भी एक क्वेश्चन आया था कि जेनेटिक्स के फादर कौन है। ग्रेगर जॉन मेंडल हैं, ये मैं बता चुका हूँ, मेरे पिछले वीडियो में आप देख सकते हैं। एक और क्वेश्चन था केमिकल रिएक्शन से रिलेटेड। एक क्वेश्चन था केमिस्ट्री से क्वेश्चन है कि पाई बॉन्ड और सिग्मा बॉन्ड बेंजीन में कितने होते हैं। बेंजीन में कितने पाई बॉन्ड होते हैं और कितने सिग्मा बॉन्ड होते हैं। एक क्वेश्चन था इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस फाइंड करना था। 3 रेसिस्टर्स थे जिसमें से 2 पैरेलल में कनेक्टेड थे और एक उसके साथ सीरीज में कनेक्टेड था। तो रेसिस्टेंस पैरेलल में जब कनेक्ट होते हैं उसका क्या इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला होता है 1/R1 + 1/R2, और एक होता है R1 + R2, ये सीरीज के लिए होता है। और 1/R1 + R2 जो होता है वो होता है आपका पैरेलल के लिए। तो ये आप एक बार देख लीजिएगा। एक क्वेश्चन था कि SI यूनिट ऑफ वर्क क्या है। देखिए, यूनिट्स एंड मेजरमेंट से मैंने बार बार कहा है कि यूनिट से क्वेश्चंस आ रहे हैं, हर पेपर में पूछ रहा है। फोर्स का यूनिट पूछ चुका है, एक्सेलरेशन का यूनिट अब तक पूछ चुका है, मोमेंटम का भी यूनिट पूछ चुका है, और आज के पेपर में वर्क की भी यूनिट पूछी जा चुकी है। एक क्वेश्चन ब्लड से रिलेटेड आया था। मैंने पहले ही बताया है कि WBC और RBC और प्लेटलेट से रिलेटेड क्वेश्चंस आ रहे हैं इस बार के पेपर में। एक क्वेश्चन आया था बाइनरी फिजन अमीबा में क्या होता है। अमीबा में जो बाइनरी फिजन होता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन, ये बायो का क्वेश्चन है, ये भी आया था। फिर पूछा था कि आउटर मोस्ट पार्ट ऑफ सेल इज मेड ऑफ। ये क्वेश्चन, इसको हम बोल सकते हैं कंप्लीट क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि यहाँ पे इसने ये नहीं कहा है कि प्लांट सेल या एनिमल सेल। प्लांट सेल की बात होगी तो सेल मेम्ब्रेन, और अगर एनिमल सेल की बात होगी तो सेल वॉल की बात करते हैं। तो सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन इसमें आंसर होगा इसका। ठीक है, अगला जो एक अब जनरल उसकी बात कर लें हम, करंट अफेयर्स और जनरल अवेयरनेस की बात करें तो एक क्वेश्चन था कि 2 फेट्स जो बुक है उसके राइटर कौन है। देखिएगा, 2 स्टेट्स की बात नहीं हो रही है, चेतन भगत वाली किताब की बात नहीं हो रही है, यहाँ बात हो रही है 2 फेट्स की। ठीक है, अगला क्वेश्चन था GK का कि राज्यसभा के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अरुण जेटली किस स्टेट से आए हैं। हर स्टेट से राज्यसभा के लिए कुछ लोग चुने जाते हैं, तो इसमें पूछा गया था कि अरुण जेटली को किस स्टेट से सेलेक्ट किया गया है। नेक्स्ट, जम्मू और कश्मीर को कनेक्ट करने वाली टनल कौन सी है, ये क्वेश्चन था। फिर एक क्वेश्चन था कि इंडियन क्रिकेटर जो कि तमिलनाडु प्रो कबड्डी टीम का ओनर है, ठीक है, इसका नाम है टीम थलैवा, और इसके ओनर कौन है जो कि एक इंडियन क्रिकेटर है। ठीक है, ये देखिए, मैं अभी क्वेश्चंस बता रहा हूँ, आप लोगों को इसके आंसर्स भी बताऊंगा। अभी आप लोग देखते रहिए पूरे वीडियो, आपको आंसर्स भी पता चलेंगे। 2017 के एशियन गेम्स का
एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2017 कहाँ हुई थी, ये क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन हॉकी टीम से रिलेटेड था और एक क्वेश्चन था डिफेंस मिनिस्टर से रिलेटेड, निर्मला सीतारमण से रिलेटेड। तो आइए अब देखते हैं कि इसके आंसर्स क्या होंगे। एक क्वेश्चन जो था 2017 एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप, इसका आंसर होगा उज़्बेकिस्तान। उज़्बेकिस्तान में 2017 की जो एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप थी वो हुई थी, तो इसका आंसर होगा उज़्बेकिस्तान। बाई प्रोडक्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस, मैंने बताया कि ऑक्सीजन इसका मेन बाई प्रोडक्ट होता है। आइसोटॉप्स ऑफ हाइड्रोजन का जो क्वेश्चन था कि आइसोटॉप्स हाइड्रोजन के कितने होते हैं, तो देखिए 3 आइसोटॉप्स होते हैं, 1H, 2H और 3H। 1H जो कि हमारा हाइड्रोजन है, 2H जिसको हम बोलते हैं ड्यूटीरियम, और 3H जो है उसको हम बोलते हैं ट्रीटियम। तो 1H, 2H और 3H यानी कि हाइड्रोजन, ड्यूटीरियम और ट्रीटियम, ये 3 आइसोटॉप्स हैं हाइड्रोजन के। नेक्स्ट जो क्वेश्चन था कि कैल्शियम कार्बोनेट और हाइड्रोक्लोरिक एसिड के रिएक्शन से कौन सी गैस प्रोड्यूस होती है, तो यहाँ आपको पूरा रिएक्शन मैंने दिखाया हुआ है। CaCO3 प्लस HCl गिव्स CaCl2 प्लस H2O प्लस CO2। तो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से निकल रही है हमारी, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड इस रिएक्शन से आउट हो रही है। देखिए ये बैलेंस्ड रिएक्शन नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो क्लोरीन का 2 एटम है इधर, और लेफ्ट साइड में आप देखिए तो क्लोरीन 1 एटम है। तो इसके लिए बैलेंस करने के लिए इसको लिखेंगे हम CaCO3 प्लस 2HCl। जब हम 2HCl लिखेंगे तो हमारा ये जो पूरा का पूरा इक्वेशन है वो बैलेंस हो जाएगा। जो क्वेश्चन था जनरल साइंस का, फिजिक्स का क्वेश्चन है कि पिच साउंड की किस पे डिपेंड करती है, तो इसका आंसर होगा फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी की यूनिट भी याद कर लीजिए, फ्रीक्वेंसी की यूनिट होती है हर्ज, जिसको हम HZ से लिखते हैं, कैपिटल H और स्मॉल z से लिखते हैं। तो यूनिट जरूर ध्यान रखिएगा, यूनिट पूछ रहा है इस बार। अगला क्वेश्चन था कि बेंजीन में कितने सिग्मा बॉन्ड होते हैं और कितने पाई बॉन्ड होते हैं, तो यहाँ आपको बेंजीन का मैंने स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। बेंजीन एक एरोमेटिक कंपाउंड है। यहाँ देखिए सिग्मा बॉन्ड का मतलब होता है सिंगल बॉन्ड्स कितने हैं, और पाई बॉन्ड का मतलब होता है डबल बॉन्ड्स कितने हैं। तो इसमें देखिए सिग्मा बॉन्ड, ये यहाँ पे बेंजीन है मतलब 6, इसमें लाइन्स ऐसी ड्रॉ हुई हैं, इसको हम बोलेंगे हेक्सागोन टाइप का एक स्ट्रक्चर है। तो 6 सिग्मा बॉन्ड तो हेक्सागोन में ही हो गए, और एक एक हाइड्रोजन निकले हुए हैं, 6 हाइड्रोजन भी निकले हैं। तो इस तरह से हो गया 6 + 6 = 12, 12 हमारे बेंजीन में हो गए सिग्मा बॉन्ड। और पाई बॉन्ड कितने हैं दिखाई देगा आपको, जितने डबल बॉन्ड है, तो 1 डबल बॉन्ड, 2 डबल बॉन्ड और 3 डबल बॉन्ड। इस पूरे फिगर को देखिए, सिर्फ और सिर्फ आपको 3 डबल बॉन्ड दिखाई देंगे, तो 3 हो गया हमारा, पाई बॉन्ड 3 होता है। वर्क की SI यूनिट जूल होती है, जो कि क्वेश्चन पूछा था। अब आते हैं हम जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स के टॉपिक पे, जिसमें क्वेश्चन था कि 2 फेट्स के राइटर कौन है। तो 2 फेट्स की राइटर हैं जूडी बैलन। जूडी बैलन ने किताब लिखी थी, ये किताब उन्होंने लिखा था कि दिस इज़ द स्टोरी ऑफ माई डाइवोर्स। उनके तलाक की कहानी है, हस्बैंड और वाइफ के बीच की तलाक की कहानी है। 2 फेट्स, फेट्स मतलब होता है भाग्य, 2 भाग्य। तो 2 फेट्स जूडी बैलन की लिखी हुई किताब है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि अरुण जेटली किस स्टेट से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है राज्यसभा के, तो इसका आंसर है उत्तर प्रदेश, और जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उनकी वो लखनऊ है, ठीक है, यहाँ से वो चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि तमिलनाडु प्रो कबड्डी टीम, जिसका नाम है टीम थलाइवा, उसके ओनर कौन है, तो उसके जो को ओनर हैं वो हैं सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर ने उसको उसके को ओनर है तमिल की जो कबड्डी टीम है, प्रो कबड्डी टीम, ठीक है। तो ये आज का पेपर था, पूरा हमने एनालिसिस किया। देखिए मैथ्स ठीक ठाक आया था, मैथ्स को ज़्यादा हम टफ नहीं बोल सकते हैं, और रीजनिंग भी वैसी ही थी, और जीके और करंट अफेयर्स के बारे में मैंने आपको बताया। सारे क्वेश्चंस जो आए थे वो हमने डिस्कस किए। जनरल साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो से जो क्वेश्चंस आए थे वो भी हमने डिस्कस किए। आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियोस अच्छे लग रहे होंगे, आपको इससे मदद मिलेगी। इस वीडियो को जरूर देख के जाइए अगर आपको आगे के एग्जाम्स देने ALP के, तो क्योंकि जैसा कि अभी आपने देखा कि एक क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है कि जेनेटिक्स के फादर कौन है, तो ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। इसके आंसर है ग्रेगर जॉन मेंडल। उन्होंने मटर के दानों पर रिसर्च किया था जेनेटिक्स के से रिलेटेड। तो ये आप लोग देख लीजिएगा, और बार बार कह रहा हूँ यूनिट्स फिजिक्स में देखिए, ज़रूर देखिए यूनिट्स। राज्य के जो MPs हैं, वो जो राज्य के गवर्नर्स हैं और जो चीफ मिनिस्टर्स हैं, उनके बारे में पढ़ लीजिए। कन्वेक्स और कनकेव मिरर पढ़ लीजिए, और पीरियोडिक टेबल जरूर पढ़ के जाइए। 2 या 3 क्वेश्चंस फंस रहे हैं पीरियोडिक टेबल से। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अब तक आपने नहीं किया है, तो नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दें, ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए आप उसको आसानी से आप तक पहुंच सके। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच।